हर हर महादेव दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सब सही होंगे और अपनी इस तैयारी पूरा जोरों शोरों से कर रहे होंगे। तो आप लोग थंबनेल देख के पहचान चुके होंगे कि आज हम की स्टॉक से एक्चुअल टाइपिंग स्पीड बताने वाले हैं। क्योंकि बेल्ट्रॉन एग्जाम में या फिर कोई भी अदर एग्जाम है, उस चीज में वहां पे यदि आप टाइपिंग टेस्ट देते हैं तो वहां पे की स्टॉक और टाइमिंग शो करता है। तो उस चीज से आखिर स्टूडेंट कैसे समझ पाएगा कि हाँ हमने इतना की स्टॉक मारा तो उसका टाइपिंग स्पीड कितना निकल के आया। तो आज हम एकदम एक्चुअल टाइपिंग स्पीड आपको हम बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सपोज दैट जितने भी बेल्ट्रॉन में एग्जाम हुए हैं और जितने भी स्टूडेंट दिए हैं, लगभग वो लोग 1200 हिंदी में 1200 से लेकर और 1250 के बीच में लगभग ऑलमोस्ट ये लोग अपना की स्टॉक बता रहे हैं। सर मैंने इतना की स्टॉक, इतना से इतना के बीच में की स्टॉक मारे हैं। ऑन एन एवरेज इतना हर स्टूडेंट की स्टॉक मारा है। तो कोई 1200 मार रहा है, कोई 1250 मार रहा है, कोई 1232 मार रहा है, कोई 1253 मार रहा है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? देखिए, वर्ड उतना ही होता है, जो होता है वर्ड उतना ही होता है, लेकिन कोई वर्ड 4 अक्षर का होता है, कोई वर्ड 3 अक्षर का होता है, कोई वर्ड 5 अक्षर का होता है। तो थोड़ा सा इधर उधर की स्टॉक आपका हो सकता है। तो चलिए की स्टॉक से हम लोग अब स्पीड निकालते हैं। और इंग्लिश में लगभग 1600 या फिर 1650 के अप्रोक्स की स्टॉक मार रहे हैं स्टूडेंट। तो देखिए हिंदी में सपोज दैट यदि कोई स्टूडेंट 1250 मारा की स्टॉक, 1250 की स्टॉक मारा, तो हम लोग ऑन एन एवरेज मान लेंगे कि हाँ एक वर्ड 5 लेटर का है। तो यदि 1250 में हम लोग 5 से डिवाइड करेंगे तो ये हम लोगों का हो जाएगा 2 और 5 और 0, ऑलमोस्ट 250 के करीब। तो अब 250 हमारा वर्ड हो गया। तो वर्ड हो गया। अब जितना समय में आप मारे हैं, जितना समय में सपोज दैट आप 10 मिनट में मारे हैं, तो 10 से इसको डिवाइड करेंगे तो आपका एक्चुअल स्पीड 25 वर्ड पर मिनट आ जाएगा। यदि आप 9 से मारे हैं तो आप 9 से इसको डिवाइड करेंगे तो आपका एक्चुअल स्पीड आ जाएगा। 8 से मारे हैं 7 मिनट 33 सेकेंड, 6 मिनट 33 सेकेंड, तो इतना से आप डिवाइड करेंगे तो आपका एक्चुअल स्पीड आ जाएगा। ठीक इसी प्रकार इंग्लिश का भी है। यदि आप इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में आप 1650 की स्टॉक मारते हैं तो आप 1650 मार लिए ऑन एन एवरेज 5 मिनट का। तो मतलब एक वर्ड जो होता है 5 लीटर का, तो इसको 5 से डिवाइड करेंगे, 5 15, एक फिर 5 15 ही, लगभग 330 हुआ, 330 वर्ड। तो अब जितना स्पीड में मारे हैं, यदि आप 10 मिनट में पूरा इंग्लिश के मारे हैं तो इसको 10 से डिवाइड कर देंगे तो 33 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड आ जाएगा। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि आप जितना की स्टॉक मारे हैं और जितना समय में मारे हैं, तो की स्टॉक जितना आपका शो कर रहा था और समय जितना शो कर रहा था, तो की स्टॉक में समय से भाग दे दीजिए और जितना आपका आंसर आएगा उस चीज में फिर आप अपना देखिए की स्टॉक पहले हो गया, उसके बाद आप 5 से भाग दीजिए इसको, की स्टॉक को, समय थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, 5 से भाग दीजिए। उसके बाद जितना आपका टाइम मतलब वर्ड आएगा उसको आप एक्चुअल टाइमिंग से डिवाइड कर दीजिए, आपका स्पीड निकल के आ जाएगा। तो आशा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। और यदि कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।